अभी मैं ट्रेन में हूँ, ठीक है। रात को 10 साढ़े 10 में सो गया था, ठीक है। एक मेरे पास वाली सीट पे एक अंकल बैठे हैं, माँ कसम वाट लगा करके जो खराटे ले रहे भाई, जो इतनी दिमाग की वाट लग रही है ना। और वो जब सुनेगा तो उसके फक सुनो। बस क्या हद है यार, इस तरह से खराटे ले रहे हैं यार, लिटरली भाई। कभी सोने के लिए कभी परेशान हुआ, पहली बार लाइफ में परेशान हो रहा है। फक हिम dude, क्या चौधरी इंसान थे वो। जस्ट सुन ना तो उसको यार, सुन। लेकिन मैं मिडिल वाले पहुंच रहा हूँ, सो ऊपर भी है नीचे भी है, और वो भी साला ऊपर भी है नीचे भी है, हद है।